बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको ऐसी खांसी हो रही है जिसमें बहुत ज़्यादा बलगम कड़ गई है, बलगम निकल भी रही हो, तो ऐसी खांसी के लिए होम्योपैथिक दवा एंटीमोनियम टाट 30 है, बहुत मौसर है। इस दवा के 5-5 कतरे सुबह दोपहर रात थोड़े पानी में डालकर पिएँ। इस तरह की खांसी बहुत जल्द ख़त्म हो जाती है। इस दवा को तकरीबन 1 महीना ज़रूर इस्तेमाल करें। 1 महीना इस दवाई इस्तेमाल करने के बाद इंशाल्लाह आपकी जो शिकायत है वो हमेशा हमेशा के लिए दुरुस्त हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। बेल आइकन को क्लिक करेंगे आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।